फ्रेंड्स, मैं हूं राहुल और आज मैं लेके आया हूं आपके लिए एक और न्यू वीडियो। इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा कि हम अपनी बाइक के लिए ऑटोमेटिक चेन लुब्रिकेशन सिस्टम कैसे बना सकते हैं, जिससे कि हमारी बाइक में हमको बार बार चेन में ऑयल डालने की ज़रूरत या फिर लुब्रिकेट करने की ज़रूरत न पड़े और उससे ही लुब्रिकेट होती रहे। तो इस सिस्टम को बनाने के लिए आपको चाहिए एक बोतल और एक ये मेडिकल का आपको मिल जाएगा जो ड्रिप होती है, उसमें ये पाइप लगता है। देखा होगा तो आपको ड्रिप लगाते हैं तो ये पाइप लगाते हैं और कुछ केबल टाइप। अगर आपके पास ऐसी बॉटल नहीं है तो आप इस तरह की यूज़ कर सकते हो, ये आपको मिल जाएगी मार्केट में। ये भी नहीं है तो आप कुछ ऑयल की कोई भी बॉटल यूज़ कर सकते हो। ये आपको किसी भी मेडिकल में मिल जाएगा और मुझे 15 रुपये का मिला कुछ इस टाइप का होता है। तो हमको जो काम है वो इससे हम अपना ऑयल का फ्लो कंट्रोल करेंगे कि चेन में कितना ऑयल जाना चाहिए। ऑयल कंट्रोल के बाद ये हमको चेन में लगाना है। ये वाला सिस्टम हमारे चेन में लगाना और ये वाला सिस्टम हमारे बॉटल में। बॉटल में हम ऑयल भर लेंगे और इस वाले सिस्टम को बॉटल में। अगर आप इस टाइप की बॉटल लगाओगे तो ये आसानी से लग जाएगा। एक ये वाली भी कोई सी भी बॉटल यूज़ कर सकते हो आप, बट मैं ये वाली यूज़ कर रहा हूँ, ये थोड़ी अच्छी लगेगी देखने में। तो इस सिस्टम को इसमें लगाने के लिए मैं इसको खोल लेता हूँ पहले, फिर आपको दिखाता हूँ। तो फ्रेंड्स, मैंने इस बॉटल को खोल लिया है और आप देख सकते हो ये इसका ढक्कन है। और अब ये वाला पार्ट मैं इसमें लगाऊंगा। नीडल की कोई ज़रूरत नहीं है, इसको नीडल को निकाल सकते हो। इसको सिंपली इसमें लगा देंगे और थोड़ा अच्छे से लगाएंगे जिससे कि ऑयल यहाँ से लीक ना हो। अब इसको सिंपली इस बॉटल में लगा देंगे और यहाँ से अपना ऑयल इस पाइप के फ्रेंड्स, मैं बॉटल को साफ करके ले रहा हूँ। इसमें ऑयल तो फ्रेंड्स, कुछ देर इस बॉटल को ऊपर रखने के बाद इस पूरे पास में ऑयल आ चुका है, आप देख सकते हो। तो अब मैं इसको बाइक में पहले फिट करता हूँ। सो फ्रेंड्स, मैं बाइक के पास आ चुका हूँ। ये बाइक मैंने अभी न्यू ली है, अपाची 164V, और इसी बाइक से मुझे ये आइडिया आया है क्योंकि पहले मेरे पास स्प्लेंडर थी तो उसमें इतनी जल्दी चेन लुब्रिकेट करने की ज़रूरत नहीं पड़ती थी। उसमें 1000 या 1500 किलोमीटर चलने के बाद थोड़ा बहुत लुब्रिकेट करना पड़ता था, बट इसमें तो अभी 500 किलोमीटर में ही मुझे 2 से 3 बार चेन लुब्रिकेट करनी पड़ी। तो फ्रेंड्स, इस सिस्टम को लगाने के लिए आपको एक प्रॉपर जगह देख लें और आप चाहें तो इसको हाइड करके भी लगा सकते हो कहीं सीट वीट के नीचे, कोई प्रॉब्लम नहीं है। बस इसको जब एम्प्टी हो जाया करे तो निकाल के रिफिल करना पड़ेगा। तो फ्रेंड्स, मुझे इसके मडगार्ड के नीचे तो कोई जगह नहीं दिखी है इसको लगाने के लिए, तो मैं इसको सीट के नीचे लगाने वाला हूँ। और सीट के नीचे लगाने के लिए आप इसको ध्यान से लगा लें क्योंकि यहाँ पे सीट की रबर्स भी आती हैं सपोर्ट के लिए, तो ये उसके नीचे ना दब जाए। तो इसको अच्छी सी जगह लगा लें अपनी बाइक के अकॉर्डिंग। तो मैं इसको यहाँ पे लगा के केबल टाई से टाइट करने वाला हूँ। फ्रेंड्स, मैंने इसको फिट कर दिया है। वो केबल टाई थोड़ी छोटी पड़ गई थी तो मैंने इसमें बड़ी वाली केबल टाई लगाई है। अब इस पाइप को मैं यहाँ से नीचे लेके जाऊँगा और नीचे ले जाके यहाँ से निकाल के यहाँ से होते हुए इस पॉकेट तक ले जाऊँगा। और आप देख सकते हो ये प्रॉपर काम कर रहा है। यहाँ से ऑयल भी आ गया क्योंकि मैं इसको भूल गया था बंद करना यहाँ से। तो अभी मैं इसके पाइप को और निकाल के फिर पूरी फिटिंग करके आपको दिखाता हूँ। तो फ्रेंड्स, आप देख सकते हो इसमें ऑयल का फ्लो स्टार्ट हो गया है और एयर बबल्स साफ दिख रहे हैं। अब मैं आपको दिखा देता हूँ इसको कैसे मैंने फिट करा है। इसका पाइप मैं यहाँ से लेके गया हूँ और यहाँ से मैंने इसको नीचे निकाल दिया है
नीचे गाइस में आप देखोगे तो यहाँ पे ये इस पाइप के लोहे का जो पाइप है फ्रेम पे, उससे होते हुए यहाँ पे नीचे मैं ले गया हूँ, ये दिख नहीं पाएगा सॉरी, तो वहाँ से नीचे से मैंने निकाल के पाइप यहाँ पे निकाला है और यहाँ पे मैंने इसका ये फ्लो कंट्रोल वाला सिस्टम लगाया है और इसे मैं अभी डबल टेप से यहाँ पे फिक्स कर दूँगा। और वहाँ से मैंने पाइप को कट कर दिया है जो एक्स्ट्रा पाइप था, और यहाँ से कट करने के बाद मैंने यहीं पे इसको लगा दिया है। अब आप देखोगे तो इसमें यहाँ से वो जो एंड वाला सिस्टम था यहाँ पे लगा दिया मैंने, और ये देख सकते हो आप चेन पे ऑयल की ड्रॉप्स गिर रही हैं। अब इससे चेन लुब्रिकेट होती रहेगी और जब ये चलेगा व्हील तो पूरी चेन पे ये ऑयल आता रहेगा। अब जब आपकी चेन लुब्रिकेट हो जाए तो यहाँ से हम इसको ऑफ कर देंगे तो ऑयल की ड्रॉप बंद हो जाएगी। अभी मैं इसको फुल ऑफ कर देता हूँ। बट गाइस एक बात का ध्यान रखना कि ये कुछ थोड़ी देर बाद ऑफ होगा, क्योंकि यहाँ पे जो लग रहा है इसके अंदर ऑयल भर जाता है, तो इसको पहले से ही ऑफ कर दें। देखो आप इसमें अब फ्लो नहीं हो रहा है, ऑयल जो था वो इस पाइप में फ्लो नहीं हो रहा है, तो इसको आपको थोड़ी पहले ही बंद करना पड़ेगा जिससे ये ड्रॉप गिरना इसमें बंद हो जाए। अब आप देखोगे तो इसमें ड्रॉप गिरना बंद हो गई है, तो बस इसी चीज़ का ध्यान रखना। सिस्टम लगा दिया है और ये कहीं से भी पता नहीं चल रहा है। अभी मैं इसको जो इसका फ्लो कंट्रोल वाला है इसको डबल टेप से फिक्स कर दूँगा तो ये भी नहीं दिखेगा। और बाकी इस सिस्टम के बहुत फ़ायदे हैं। अगर आपकी चेन लुब्रिकेटेड रहेगी तो गियर भी स्मूथ शिफ्ट होंगे और गाड़ी भी स्मूथ चलेगी, आवाज़ भी नहीं करेगी चेन, तो गाड़ी चलाने में भी अच्छा लगेगा। और इससे माइलेज पे भी बहुत ज़्यादा फ़र्क पड़ता है। अगर आपकी चेन ड्राई है तो आपकी गाड़ी बहुत कम माइलेज देगी। तो फ्रेंड्स आई होप कि आपको सारा प्रोसेस समझ में आ गया हो और आप आराम से अपने घर पे अपनी बाइक में ये सिस्टम लगा सको। और पूरे सिस्टम की कॉस्ट मात्र 15 रुपये आई है और इसमें ऑयल आप कोई सा भी डाल सकते हो। थोड़ा अगर ये डीजल इंजन ऑयल था तो थोड़ा फ्लो इसका और कम आ रहा है, थोड़ा पतला डालोगे तो वो और अच्छे से फ्लो होगा। उसको बार बार लुब्रिकेट करना नहीं पड़ेगा, अपने आप से ये लुब्रिकेट होती रहेगी। जब मुझे लगेगा कि मेरी चेन ड्राई हो रही है तो मैं यहाँ से फ्लो बढ़ा दूंगा, और जब लगेगा कि पूरी तरह लुब्रिकेट हो चुकी है तो मैं इसको ऑफ कर दूंगा। बस इसका एक ड्रॉबैक है, अगर आप इसको ऑफ करना भूल जाते हो तो नीचे गंदा हो जाएगा, बस तो हैबिट में लाना पड़ेगा कि इसको ऑफ भी करना है। और अगर आप लॉन्ग राइड पे जाते हो तो ये बहुत बेनिफिशियल है, क्योंकि लॉन्ग राइड पे बहुत जल्दी चेन को लुब्रिकेट करना पड़ता है और इसका फ्लो इतना सेट कर लो कि आपको ये धीरे धीरे लुब्रिकेट करती रहे, ना ओवर ना कम। तो मेरे चैनल को गाइस सब्सक्राइब करना, मैं ऐसे ही अच्छी चीज़ें आपके लिए लेके आता रहूँगा और सबसे सस्ती। और इतने में तो एक केन भी नहीं आएगी लुब्रिकेट करने के लिए, उससे भी सस्ता है ये पूरा सिस्टम। तो थैंक यू गाइस, और प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना।